वहार बीहार दिवाड बिखेंग आपना मुख्या देख रहा हैं देखे अपसे कुछी दिरों के बाद सीम नितेश से राज भवन पहुंचेंगे और नितेश कुमार के साथ साथ है तेजस्वी यादव आज सपत लेंगे आठवी बार बिहार के मुख्य मंतरी के रूप में नितीश कुमार सपत लेंगे दूसरी बार बिहार के उप मुख्य मंतरी के रूप में तेजस्वी यादव सपत लेंगे लेकिन इन सब की बीच तेज़स्वी सियम नितीश कुमार से मुलाकाद करने एक अन्य मार्ग पहुँचे हैं पटना के राबरी आवाज से देखिए जो दोनों जगा है वो आमने सामने का है लेकिन तस्विरे तस्विर देखिए यह तस्विरे देखिए तेजस्वी आदो पहुच गए है नितीश कुमार से मिलने और यह तस्विरे खास है आज की आज की यह खास तस्विरे है तेजस्वी आपको नजर आ रहोंगे गुलाबी रंग के कुर्ते में और आज गुलाबी रंग का कुर्ता पहन कर तेजस्वी एक बार फिर से बिहार के उप मुख्य मंत्री के रूप में सपत लेने वाले हैं कारेकरताओं और नेताओं की भीर उमर पड़ी है इन सब के बीच की ये बड़ी तस्वीर आपको दिख हा रहे हैं तेजस्वी यादो और नेता परतिपक्ष तेजस्वी यादो मुख्य मंत्रे नितीश कुमार से मुलाकात करने पहुचे हैं तेजस्वी के साथ साथ उनके राजनितिक सलाहकार रनतेकार संजय कुमार हैं संजय यादो हैं वो भी तस्रुवन जा रहे होंगे सुरक्षा व्यवस्था जो है वो बढ़ायत दी गई है सुरक्षा बलो को तैनात किया गया है क्योंकि आज मुख्यमंत्रे नितीश कुमार आटवी बार विहार के मुख्यमंत्री के रूप में जब सबत लेंगे तो जाहिड सी बात है कि एक बार फिरसे समर्थकों और परसंस जा रहे थे और ये वो मौका होता है जब जो विपक्ष में थे आपके जो खिलाफ थे वो आपके साथ आकर आपका समर्थन करते हैं जैसे तेजस्वी यादो और उनकी पार्टी आरजेडी ने भी कल खूब नितीश कुमार जिंदाबाद के नारे लगा लेकिन इस सब के ब बहाद ही खास है तेजस्वी सबका अभिवादन श्विकार करते हुए आगे की उरबर रहे हैं और हो सीधे सीए मावास पहुंचे हैं मुख्य मंतर नितीश कुमार से उन्होंने मुलाकात की है ये बड़ी तस्वीर है आज की अब कुछ चन और रह गए हैं जब तेजस्व बहार के दुसरी बार उक मुख्य मंतरी के रूप में सपत लेंगे और नितीश आठवी बार मुख्य मंतरी के रूप में सपत लेंगे और ये दिल्चस्व तस्विर दिका रहे हैं क्योंकि आज एक जोड़ी है वो एक पर फिर से यहां सी जोड़ी बनेगी नितीश और ते जस्वियादों के साथ जिस तरीके से 2015 में उन्होंने सपत दिया था एक वार फिर से सपत लेंगे और बेहार में आज से महागरबंदन की सरकार हो जाएगे फिलाल अपने बेहार में उसके साथ मैंने रहें धैने बाद